राम राम भाई सारे भैया ने। तो भाई वैसे तो आज वीडियो आनी थी गाड़ी की डिलीवरी की। आप सभी से बोलिए कि मैंने 26 तारीख के लेकर आएंगे भाई अपनी गाड़ी है। पर भाई कुछ प्रॉब्लम की वजह से प्रॉब्लम भी कहा थोड़ा सा कुछ दिमाग चलाया हो तो सोच रहे कि भाई पहले क्यों ना 4x4 ट्रैक्टर निकालें। और एक दो काम और भी भाई एक ऑफिस है अपना, वहाँ भी कुछ भाई रात के भी आ जावे भाई, कोई 9 बजे भी आ जावे 10 बजे भी। तो सबसे कहनी पड़ रहा है कि भाई अब मत जाओ, इतनी रात है रही है। तो लौटने बैठने को भाई वहाँ दिक्कत बन रही है, घर लौटाने पड़ रहे हैं फिर। तो वहाँ भी 10-12 लाख रुपए का काम होगा। पहले वो काम करेंगे ऑफिस के। पहले तो पर ट्रैक्टर ले आएंगे 2-4 दिन में कहा 1-2 दिन में कभी आ जाइए। आज भाई डिक्लेयर करके आएंगे कौन सा लेना हो, जॉन डियर या अर्जुन में तो देख के आएंगे, इन दोनों में तो डिसाइड कर देंगे। और 4 तारीख को अपना बर्थडे है, उस दिन डिलीवरी ले लेंगे ट्रैक्टर की। गाड़ी में थोड़ा भाई वेट लगाओ, 2 महीना लग जाइए, 3-4 कितना भी टाइम लग सके। थोड़ी भाई जिम्मेदारी भी है, परिवार की बाल बच्चे भी हैं, बहुत सारे काम है भाई, वो भी करने पड़ रहे हैं बीच बीच में। और इतना पैसा भाई वेस्ट ना कर पाएंगे। तो आज ट्रैक्टर देखने चलते हैं भाई, ट्रैक्टर बुक करके आएंगे जल्दी। आप सभी को ट्रैक्टर की डिलीवरी की वीडियो मिलेगी। और अपना ऑफिस है जो वहाँ भाई अपना लौटने बैठने का जो भाई भी आ रहा है, बहुत से भाई इनके फ़ोन भी आते रहे जानकारी में, तो वैसे भी आते रहे कि भाई रुकेंगे हम। तो रुकने की भाई वहाँ प्रॉब्लम है कि ना तो लेटरिन बाथरूम ना अभी वो उसकी बाउंड्री तो 10-12 लाख रुपए का काम है वहाँ भी ऑफिस पे अपने पे। और अपने जो ट्रैक्टर है भाई वो भी ऐसी धूप में खड़े रहे हैं बहुत दिन है यार। म्यूजिक पेटी वेटी सारे इनकी पेटी फूल गई, खराब हैगी। तो इन दोनों काम न करेंगे और अपने मोटर टैंक का और भाई जो ट्रैक्टर लेकर आएंगे उसे जल्दी से जल्दी मॉडिफाई करूँगा भाई, बहुत जल्दी दोनों ने। जो सब आप जिस तरह के कमेंट करोगे कि भाई ये पेटी लगवानी है, 4 बेस बारी 2 बेस बारी, ये टायर डलवाने हैं अगले पिछले जैसे भी, तो अपनी टीम के साथ चलते हैं दोनों ट्रैक्टर में। तो आज डिसाइड कराएंगे भाई कौन सा लेना हो कौन सा ना हो। और 4 तारीख का जो आने वाली है उस दिन अपना बर्थडे है और उस दिन ले लेंगे भाई डिलीवरी। तो भाई जगह की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, ये देखो कैसे लाइन लग रही है, कहीं भी जगह खड़ी करने के ना है। और 2 गाड़ी और अनिल ने लगा रखी है भाई चार्जिंग की बैटरी वाली। और निजमन बाहर ट्रैक्टर भी भाई बाहर खड़े कर रखा है किसी दूसरे भाई के वहाँ प्रिंस के घर कर रखा है। और पेटी देखो कैसे खराब है रही, शायद आपने वीडियो में दिख रही है जन्ना, देखो भाई ऊपर से फूल रही है, ये देखो साइड में तो ये भी फूल गई, अंदर से भी सारा कुछ खराब है रो भाई। इस वजह से ऑफिस पर काम करना पड़ेगा हमें बहुत जल्दी। वहाँ थोड़े बहुत 10-12 लाख रुपए भाई वेस्ट, तो क्या बोले उन्होंने, काम में ही आएंगे वैसे तो वे भी। और बाइक खड़ी हैं भाई, कई 6-7 बाइक है रही हैं, काफ़ी सारा सिस्टम है रो भाई। तो वहाँ खड़े रह करेंगे अपने ट्रैक्टर वैक्टर हैं, गाड़ी वाड़ी, फिर बाइक अपने जो यहाँ टीम में खड़ी हो जाए करेंगी। तो चलते हैं भाई बलेनो लेके टीम के साथ। भाई यहाँ पे बनाएंगे अपना स्टूडियो और थोड़ी बड़ी बना देंगे, बड़े टाइप को, जो अपना 2-3 बेड रखें, जो भी कोई भाई आवे आराम से रखे, क्योंकि भाई वो थोड़ी जगह पड़ रही है। और इसकी बाउंड्री करवा देंगे और जो बीच में गैप बचा को उस पर टीन डाल देंगे, उसमें गाड़ी वाड़ी खड़ी हो जाएंगे। और यहाँ ट्रैक्टर का सिस्टम और सारे ऑफिस की बाउंड्री, यह काम अभी जल्दी स्टार्ट करेंगे। आज ट्रैक्टर को करा मैं ऑर्डर है भाई, गाड़ी की कही वैसे तो सब्सक्राइबर आज 26 तारीख का गाड़ी लेकर आएंगे, फिर कैंसिल ना हो। हाँ पोस्टपोन क्या, कैंसिल मत कर अभी। बुकिंग अभी गाड़ी हमारी बलेनो भी ऐसे ही नहीं बन रही है, कुछ दिन और गाड़ी में भी कॉम चल रहा कि जो ये और कॉमन में लग रही है इनके में कॉम न चले। हाँ मेन दिक्कत है ट्रैक्टर तो ज्यादा ऑफिस की, बेटा की कोई आ जावे रात के बड़ी दिक्कत हो। कोरो ऐसे मत कर भाई है कौन मतलब ऐसा कोरो कह रहा हूं, मतलब भीड़ ज्यादा रही है ना, एक जगह न बन रही। हाँ ले भाई चाबी है, बैठ तो सब अपने ही रही है, कोई बाहर को बैठ नहीं सके। पर जो भीड़ ज्यादा है जाया मैं यू गलत दिख रहा है आएगा नहीं, पर्सनल उरी आएगा वाला। हाँ आराम से लेटो बैठो सोए, कोई दिक्कत ना आवे। लो भाई पहुंच गए जॉन डियर की एजेंसी पे। अब देखते हैं 4x4 प्राइस वगैरह चेक करते हैं। नहीं पूरा लोडर बारे में फर्क का है, लोडर वाले नाम वैसे ही है जो सिंपल है, लेकिन ये बाहर भेज दिए ये 2 और 1 बड़ा है ना। बाहर भेज तो बढ़िया लगे कितने का भाई। अच्छा पीटी और रिवर्स की मार लेता है ना। हाँ उसमें ये ऊपर आएगी जो वैसा हो, उसमें वैसा होगा यू वाह हैंड ब्रेक 2 व्हील है 4 व्हील 2 व्हील। अच्छा 4 व्हील 2 व्हील को तो यू देंगे
तो 2 व्हील फिर देंगे 4 व्हील। पहले इनमें तो 9 है ना, ये अपने में 9 है। यू आर अब आया वही अपडेट। कल ट्राई लगा रहे, रेट फेट बताओ कितने में पड़ जाओ, कितने में ना हमारे नहीं हो जायज ते जायज कम से कम। फुल मूड में लेने के में 1-2 दिन पीछे मिल जाएगी वीडियो देखने का, जिनसे भी लेंगे। मैं तो यहाँ चलाने को यू वेब और यू सिंपल है। तो वैसे वैसे रूटावेटर सुपर सीडर चलाने का समझ गया। जैसे रीपर चौक है जाता वहाँ बैग घुमाने को ही। ओहो हाँ, बैग घुमाने के लिए हमारे में तो यू वाला सिस्टम यहाँ हाँ अभी थोड़ा डिजाइन में यहाँ दे दियो ऊपर के चलने को, जैसे यू स्पीड को और वहाँ बैक को आगे समय। यू तो हुआ है पीटीओ चलाने के नहीं हो सिंपल, और बैक मारना हो तो जाते है, जैसे रूटावेटर चला ले बैक आया फंस जा हवा में। ठीक ऐसे ही है। लो भाई एक बार टेस्टिंग लेके देखते हैं। चलाने में जो स्वाद चप्पल लगे कम भाग रहा हमारे में तो आवे कंपनी से। मार भाग जाए 75 प्लस भाग जाए। कंफर्टेबल और चलाने में या फिर रेस हो टर्न में कम करवा दें, मजबूती है ना सही चीज़ है। और ये यार महंगा भी तो सबसे है। इतने में दूसरे ट्रैक्टर ले, इतने में मॉडिफाई है ट्रैक्टर में 4-5 लाख रुपये वैसे लगाते हैं। भाई ट्राई लेके देख ली, वो तो हमें पता ही ट्रैक्टर में अलग ही मज़ा आ चलाने में। बाकी एक बार कोटेशन और बनवाते हैं और देखते हैं कितने को पड़ेगा कितने का ना। ये तो लो भाई जॉन डियर 5210 चला के देख लियो भाई, रेट वेट भी पूछ लियो। 11 के करीब है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी ऐसा है ROPS में। बाकी जो हमने चला के देखा भाई हमें थोड़ा बहुत गियर बक्सा में फ़र्क है, जैसे गियर लगाने में थोड़ी बहुत आवाज़ आवे अपने में भी और में भी आवे, वो आवाज़ ना हमें बिल्कुल भी। बोल रहे कि भाई कितनी रेस पे भी 40-50 अगर आप ज़्यादा भी रेस करवाओगे तो आवाज़ ना आवे गियर लगाने में। और एक बार अर्जुन और देखते हैं भाई, फिर देखेंगे 1 दिन या 2 दिन लगे डिसाइड करने में कौन सा लेना हो कौन सा ना। अर्जुन लोगो 4x4 हाँ रेगो इन दोनों में थे भाई, जोन सो भी रेगो जॉन डियर लेगो भाई मेरे हिसाब से। जॉन डियर यार वो ये जॉन डियर है भी तो घने रहे हैं हम पे। जॉन डियर है तो रहे भैया बेशक, लेकिन जैसा होता है पूरा जॉन डियर आज लोग कहीं करो ना करने की सलाह एरिया में ना। चलो भाई पता चल जाएगी वो तो आप सभी 1-2 दिन की वीडियो में कौन सा रहेगा कौन सा ना। भाई महिंद्रा एजेंसी में पहुंच गए और ये पुराने मॉडल में तो है ना चाहे कलर में आप थोड़ी चेंजिंग कर दी है भाई। इसमें 4 व्हील भी ना इनके पास,
तो बोल रहे हैं किसी भाई के वहाँ भेज देंगे। क्या कलर में आवेगा? ये बंद हो गया, बंद ही है आना, जैसे ऑर्डर पे मंगाना चाहो जब भी नहीं आवेगा। बंद कर दिया कंपनी ने। तो ये इस कलर में आएगा। 605 की थोड़ी टॉर्क भी बढ़ाई है, गेयर भी चेंज करे हैं। अच्छा, काफी कुछ चेंज नहीं कर, जो वाले मॉडल में आवेगा जो जॉब वाले मॉडल में आएगा। फिर एक आध तो रखा करो ना, ऐसे जैसे कोई ट्राई लेके नहीं है, आते ही बिक जाता है, निकल जाता है तुरंत ही। इतनी ज्यादा सेल हो रही है। हाँ। पीछे प्रोडक्शन में ही नहीं है ट्रैक्टर अभी। ये वैसे तो सेम ही है, और इसमें क्या है, शटल गियर नहीं है। शटल गियर नहीं है इसमें, गियर नहीं है। 4 व्हील में शटल गियर है। 4 व्हीलर भी, 2 व्हीलर भी शटल आएगा। ना है तो ये भी 605 ही। 605 TS है, अर्जुन ब्रांड में आएगा। जो आएगा ना आपकी वहाँ सिर्फ ब्रांड लोगो 605 TS लिखा आएगा, ये ब्रांड नहीं आएगा। अच्छा, ये नहीं आएगा, डेमो वाला ट्रैक्टर है, ये डेमो का है। डेमो वाला ट्रैक्टर है। अच्छा, जो 4 व्हील का यहाँ पे गियर। हाँ, जो शटल गियर आएगा यहाँ आएगा उसका, जो आपकी जो आएगा। बाकी सब सेम ही है, कुछ गियरों में फर्क कर दिया है और थोड़ी इसकी एडवांस वो कर दिया ट्रैक्टर में, अब जो नहीं आ रहा है। फिर उस ROPS भी है उसमें? उसमें ROPS नहीं है। ROPS नहीं है, और जैसे होगा लॉन्च, लेकिन अभी नहीं है। जैसे लगवाना चाहे तो लग जाएगा। हाँ, लगवाना तो लगता है, लेकिन अभी आ नहीं रहा, पिछले कंपनी से ही आएगा, लेकिन अभी लॉन्चिंग नहीं करी है। जब पंजाब में लॉन्चिंग हुई है, यहाँ नहीं है। अच्छा, हरियाणा में नहीं हुई अभी, आ जाएगा, जल्दी आ जाएगा। बस करा फिर इसमें सारा फीचर ही आएगा, वेट, मरगान। अच्छा, ये वाला जो ठीक है, 605 में 605 में आवेगा ये सारा कुछ। मरगान वगैरह, वेट वगैरह सब लगे के आएंगे इसमें। जो जो भी आएगी इसमें लॉन्चिंग होगी फिर भाई को वेट करा फिर वह जो 605 आवेगा नए मॉडल में, जैसे 755 है ना, जो मरगाड़ लग रहे हैं और वेट लग रहा हो आगे, टर्बो हर चीज आवेगी उसमें। हैं? कब तक आ जाएगा भाई? दिवाली दिवाली पे तो 1 महीना लगा है अभी, 1 महीना का ज्यादा लगा है। नवंबर में तारीख लगा है दिवाली, फिर बढ़ा दे 1 महीना कैलेंडर में दे। 2 महीना हो अभी तो, इतने तो कंट्रोल ना हो यार हम पे। कुछ नहीं पता बहन तो क्या करती क्या नहीं करती, कंपनी का कुछ पता नहीं लगता। 655 जिम्मेदार के पास बता रहे हैं, देखते हैं उसकी थोड़ी बहुत देर में सरकार ने कॉल करी है, अगर वो उस भाई के पास मिल गए तो वहाँ पे जाएंगे। थोड़ा सुन लो, उल्टा घूमिए साहिल। दूसरों के पानी में से जा रहा साहिल, तू नहीं जा रहा। तो क्या राय भाई सभी की बताओ? अपनी का अर्जुन नो 100%। हाँ भाई प्रिंस, हाँ भाई भानु, हाँ भाई साहिल, हाँ भाई नितिन हाँ तू बता अपनी। हॉलैंड भी हो, लेकिन हॉलैंड भी है, 2 तैयार हुए पड़े हैं ऐसे। हाँ, एक तो अपनी टीम में ही है वो, जॉन डियर हो उन्होंने, फिर ऐसे ही डाकेंगे तो फिर रोहित वार और अपना सेम चला। रोहित तो है वो, एक दल हुआ, दूसरा छोरा वो पंजाबी है, वो वाला करे वो ऐसे 4 जॉन डियर भी है वैसे, जन डबल टेल गिर रहा के पंजाब में। हाँ, बाकी भाई प्राइस भी इतना कोई खास फर्क ना है, 1 लाख का फर्क है। फिर वहाँ में ना तो ROPS आ रहा अर्जुन में, और दूसरी चीज ना टर्बो आ रही। हॉलैंड में भी, जॉन डियर में भी, दोनों में। ये जॉन डियर जो हमने दिखाया हुआ यानी थोड़ा बहुत फर्क भी है कि गियर में और वहाँ में। हाँ, रिवर्स भी PTO भी है, और एक चीज और भी है कि जो मतलब जैसे गियर लगा में आवाज न कर रहा है ट्रैक्टर, वो चीज हटा दिया। टॉप गियर में चल रहा हो, कितनी तेज लग रहा हो, पहले गियर में लगा दी, गियर में सब आवाज कर सके। हाँ, तो गियर की चाल भी बढ़ाई है कि गियर की चाल भी बढ़ाई है। कुछ बताते रहो, कहा चीज बता रहा हो भाई, कायवा में गियर वक्सा में सिम्बा जन कहा मतलब कोई पहले तो स्कॉलरशिप थे, अभी दूसरों कोई और आया उन्हें इन्हें कैसे ना पता है ट्रैक्टर चलाने से मतलब वीडियो बना देते हैं। रील तो वीडियो। हाँ भाई गुलशन, तो भाई आप सभी कमेंट करके बताओ। बाकी प्राइस में हुई है भाई, उसमें बहुत चीज़ ना है जो जॉन डियर 5210 में मिल रही है हमें, तो वही पहुँच जाओ। 1 लाख रुपए का फ़र्क है, 1 लाख रुपये से सस्ता अर्जुन 605 जहाँ हमारा प्लान हो। प्लान आगे भी है और आप सभी के कमेंट देखेंगे,
कौन सा है कौन सा ना, क्योंकि उनसे ट्रैक्टर की ज़्यादा कमेंट आ रही है, फिर देखते हैं, कर देंगे कल, कर देंगे बुक फिर।